यहाँ पर आए हुए आप सभी लोगों का डीजे सूरज यश भी यश तहे दिल से हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता है। आप सभी लोगों से विनम्र निवेदन है कि डीजे से थोड़ा दूर हटके खड़े हो, क्योंकि हमारे बेस का पावर आपके सेहत के लिए भयानक और जानलेवा हो सकता है। तो कृपया उचित दूरी बनाए रखें। धन्यवाद। कब है संतोष पागल का सारे पलरिका तो तरह कुल संतोष पागल ही बजाऊ ब्या कि कुछ और बजाऊ ब्या। हर पगले का काम कहूँ आपन बाहर नोचे और गली गली केला का छिलका बटोरें। बेटवा अब तोर माथा कायदे से ठनकी। ए सरवा संतोष पागल का लड़का है मंतोष मन के। काबारे संतोष पागली काबारे मंतोषन की। तेरी अकड़ भी तोड़ूंगा, तेरी पकड़ भी तोड़ूंगा, अपने बेस के प्रहार से तेरी जकड़ भी तोड़ूंगा और साथ ही साथ तुझे आज मैं हराकर तेरा घमंड भी तोड़ूंगा। तो बोलो जय श्री राम।